जीवन रूपी रात का पहला के गर्भ तो आरंभ होया यही जन्म से और जन्म काल समाधि दिन से माता के गर्भ में प्रवेश हो गया जन्म हो गया और ये प्रवेश ये जन्म समाधि जीवन भर जिड़ा जीवन बचपन जवानी बुढ़ेपे दौर तो लंघ है फिर फिर जवानी फिर बुढ़ेपा उसे आहोश न जीवन भर लगता रहता है उसे गुफा उसी समाधि उस आनंद उस रस काल सारे का आनंदमयी है जीवन दुखदाई ਜਨਮ ਕਾਲ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਦੇਵਮਈ ਹੈ ਜੀਵਨ ਦੈਤ ਬਣਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਨਮ ਕਾਲ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਮਈ ਹੈ ਪਰ ਜੀਵਨ ਅੰਧਕਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਨਮ ਦੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਭਗਵਾਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਜੀਵਨ ਸ਼ੈਤਾਨਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੀਵਨ ਰੂਪੇ ਰਾਤ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਪੈਰ ਵਧੇ ਤੋਆ ਭਗਵਾਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ बिल्कुल देव मई समाधि भगत बन होया ईश्वर की प्राप्ति की जी चाहत पैदा हुई इस, तो इस सब तो पहले अनुभूति माता के गर्भ हो सब तो पहला आनंद इसने माता के गर्भ विच माणिया जीवन रूपी रात का दूसरा कह जीवन प्राप्त हो गया प्राप्त होद है हो साहिब श्री गुरु नानक देव जी महाराज इस ढंग बयान करते हैं दूजे चेहरे रह के वन जा अमित्रा मतरा विसर गया जीडी ध्यान की एकाग्रता ध्यान से भंग हो गई उसत जुड़ी हुई टूट गई समाधि भंग हो गई योगी संधि उजित हो, हो जाता है और जेड़ा भी उसकी समाधि भंग करे कई दफा ऐसा देखने दे चाहे शराप देने दे उतरता है बच्चे का इधर माता दे गर्भ तो बाहर आना समाधि का भंग हो एक संत की समाधि भंग हो अ है नहीं तो धाइया मार के रोया चीख निकली है रोया रोई जा रहा है रोई जा रहा हैरानगी है कि बहर आद लग पे संसार आंदे ही रोन लग पे है जीवन प्राप्त होया है रो लग पे है जन्म काल विच नहीं रोया माता दे गर्भ विच नहीं रोया यही उसका जन्म से ते जन्म का पीरियड ये दस महीने तक असी मन सकते हैं दस महीने तक ये जन्म काल से फिर गालबन नौ साल तक बचपना है बिल्कुल बचपना फिर अगाह कोई पैती चालीस साल तक जवानी है। युवा अवस्था है फिर जवानी तो पैर खिसकता है बुढ़ेपे जो है कदम जो है पेंदे ने इस तरीके नाल चार पड़ाव तो ए जीवन लंघता है प्रथम जन्म ए पीरियड ए अवसर दस महीने का है दस महीने की लंबी समाधि केंद्र ने अगर इतनी लंबी समाधि कोई जीवन काल में जी प्राप्त कर ले तो उसने अपने आदि लिया उसने अपना पिछकड़ लिया समाधि रही है किसी दी दस मिनट किसी दी पांच मिनट किसी अभ्यासी दी, एक घंटा किसी की दो घंटा कभी कभी लखा दे हजारा चों एक मनो मनुख धार्मिक दुनिया च ऐसा पैदा हो जाता है जिसकी समाधि कई महीने लगती है और जिसकी नौ दस महीने पूरी समाधि समझ लो उसने अपना जन्म लब लिया जिसने उस जन्म लिया उस जन्म है फिर ऐसे जन्म तो, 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 तो ही नहीं ये फिर जन्म मरण तो रहत हो गया जोड़ा आम संसार चल रहा है उसनु ऐसा जन्म तो ही नहीं उसनु ऐसी दुनिया लगी जिस दिच मौत है ही नहीं अमृत मृत्यु तो रहत जीवन उन अमृत मनुख दे प्राणों से ये जो आवे हयात दी प्यास है ये जो अमृत दी प्यास है दरअसल ये प्यास भी माता दे गर्भ तो चली तो उस जन्म काल जन्मकाल भी मृत्यु दा भय नहीं सी मौत दा भय है किसी प्रकार का कोई भी भय नहीं सी भय चल पेंदा है जीवन प्राप्त गर्भ तो बार आई भय चल पैदा है बच्चा भयभीत होता है डरन लग पेंदा है तो दस महीने की यह लंबी समाधि दस महीने का यह लंबा अनुभव जीवन भर उसकी चाहत बनाई रखता है ये गल है जिन्हें अवस्था भी नहीं समाधि गर्भवई अवस्था जो कुछ साधक जंगलों की तरफ बजे पहाड़ों की कंदर की तरफ बजे जमीन भौरे की तरफ जो है बजे बयावान उजाड़ अस्थान भज पै एकांत लिश की थी। एकांत का यह अनुभव माता के गर्भ तो चले है उत्थे भी एक सी एकांत से एक दे जुड़े हुआ सी खुद भी एक से दूजा है ही नहीं सी, तीजा है ही नहीं चौथे दी कोई है ही नहीं सी, भीड़ बिल्कुल नहीं आज भी जे कभी कभी मनुख भीड़ तो बेचैन हो जान्दा है परेशान हो जाता है किसी एक पासे चलीए गुस्सा तलाई दे चलीए इस भीड़ तो भजी है इस तरह का ख्याल जो पैदा हो जाता है ये ख्याल भी जन्मकाल तो मिले पर जैसे जीवन प्राप्त होया जन्म काल तो तो बाहर बाहर आया आया माता गर्भ तो लिव टूट गई ध्यान टूट गया समाधि भंग हो गई गुरु नानक देव जी महाराज जीवन रूपी रात दे इस दूसरे पैर नाल बयान करते दूजे पैरे रैन के वन जा रहा मित्रा विसर गया ध्यान हथों हथ हत नचाइए वन जा रहा मित्रा ज्यो जसोदा घर कान जिमें जसोदा लाड के नाल कृष्ण चांदी है हिला है पिला है बगल वे रही है दरअसल हर बच्चा मां कृष्ण है हर बच्चे ले मां जसोदा ही बच्चा चाहे कैसा ही क्यों नहीं वो मां राजा बेटा है बच्चा चाहे कैसा ही क्यों नहीं वो मां कृष्ण है मां ते राम है मां ते अवतार है मां भगवान है मां ते सब कुछ है मां ते हुक्मरान है बच्चा थोड़ा जिया तोतली ज़बान नल बोलना सीख जाए जो कुछ बोल गए मां तत्क्षण पूरा कर दिए इंज जिवे किसी हुक्मरान दी गल सुन के कोई गुलाम हाथ जोड़ के खड़ा हो जांदा है ते गल मनन तैयार होंदा है इस तरह ही मां मनदिए और गल मन के खुश होंदी है हर मां लए बच्चा ते हुक्मरान है हर मां लए बच्चा ते उसका राजा बेटा है हर मां बच्चा ते कृष्ण है इसे ही ख्याल नु गुरु नानक देव जी महाराज इस दूसरे पहरे विच बयान पे कर देने दूजे पहरे रहन के वन जा रहे मित्रा विसर गया ध्यान ध्यान दे टूट दिया धाइया मार के रोया अजो की सैंस भी अपने ढंग नाल खोज कर रही है कि जमदिया ही बाहर आंदिया ही जीवन में प्राप्त होद्या ही बच्चा रोया क्यों है क्यों रो रहा है दुख इस अजय लगी नहीं शरीर में कोई रोग है ही नहीं कोई दर्द से पीड़ा भी नहीं फिर रोन का कारण क्योंकि रोण का कारण केवल दुख ही है दुख तो बिना रोना नहीं होता। तमाम हंजू दुख की बुनियाद पर खड़े ने जितना वाला दुख जितनी वड्डी बुनियाद उतना ही वाला हंजुआ का महल खड़ा हो जाता है जितनिया वड़िया दुखा दिया जड़ा हंजुआ पत्ते उतनी ज्यादा हो हंजू दुख तो ही निकलते हैं जितना वड्डा दुख उतने हंजू एक आलम का तो ऐसा कहना है कि मनुख की अखा दे चौंक आज तक जितने हंजू वगे हैं उतना जल तो शायद सच सागर भी नहीं है मनुख इतना रोया इतना रोया इतना रोया रोन का कोई कारण होना चाहिए वो है, तो है दुख इस बच्चे को दुख है क्यों रोया क्यों रो रहा है इसनों भाई गुरुदास जी ने फिर साहिब श्री गुरु नानक देव जी महाराज ने अपने खोले भाई गुरुदास जी कहते हैं रोवे रतन ओ रोवे दुख अपना हस हस गावे सब परवारा एक रतन गवा गया एक रतन गवाच गया एक रतन किधरे खो गया है बच्चे को केड़ा रतन से ध्यान दारक रतन से हम जी जीवन यात्रा चली है ये ज्ञान ते बढ़ेगा ध्यान नहीं बढ़ना ध्यान ते टूट गया हम ज्ञान बदता जाएगा उम्र के नाल नाल ये ज्ञानी होंदा जाएगा ध्यानी नहीं जन्म दे च ये ध्यानी से जीवन दे च ये ज्ञानी है ध्यानी निर्माणता की मूर्ति आ गयानी अहंकार का मुजस्मा ध्यान प्रेम की मूर्ति जबकि ज्ञानी अहंकार करता है ध्यान हीगर आ जबकि ज्ञानी खिंडिया आ दूर, दूर दूर तक फैले आ शायद इस वास्ते ही उर्दू दे एक महान शायर इकबाल ने ऐसा कह देता है कि फिलसफी को भैंस में खुदा मिलता नहीं डोर को सुलझा रहा, रहा है और सिरा मिलता नहीं उनके ज्ञान बदता जा रहे हैं तो ज्ञान करके बाद विवाद बदेगा जैसे कि भगत कबीर कहते हैं हर जस सुने न हर गुण गावे बातन ही असमान ये ज्ञानी ना हूं सुनेगा ना गावेगा बस बात तो नहीं आसमान गिरावे गल्ला नाले इसने आसमान नु ढाणा और जैसे-जैसे उम्र बढ़ेगी गल्ला वधण गया अक्सर देखे हैं कि बुड्ढे जितने बातूनी हो जाते हैं उतने बच्चे नहीं ये बातूनी होना उम्र के नाल नाल बढ़ेगा चार बुड्ढे जिथे बैठे ने लगातार चार चार घंटे बोली जा रहे बोली जा रहे ने बोली जा रहे ने, ने लेकिन बोलने का कोई अर्थ नहीं बस बस बोलने ही बोलना है बोलना ही बढ़ता जा रहा है थे बोलना थे ज्ञान तो आएगा मैं ज्यादा जानना मैं बोलना पहले ये ध्यानी ध्नी खामोश हो जाता है ज्ञानी बोलता है बहुत बोलता है बहुत बोलता है ध्यानी की खामोशी ही जो संदेश ते उपदेश दे जान्दी है, ज्ञानी दे शब्द भी उतना संदेश ते उपदेश नहीं देंगे दे। ध्यानी का मौन भी जो आनंद की वर्षा कर जाता है ज्ञानी की धुआंधार तकरीर भी जोली पाती जीवन ज्ञानी है ज्ञानिया संसार भर गया जगत भर गया बड़ा बोल बड़ा बोल चार बंदे जिथे खड़े ने धुआंधार बोलना चल रहे, है धुआंधार बात चल रही है बिना रुके गल बात चल रही है पर बिना रुके ही एक लंबा मौन माता दे गर्भ दे चल रहे शायद बाद कुछ एक लोगों को जो ख्याल आया मौन धारण करिए ये भी ख्याल उत्थ ये संस्कार भी माता के गर्भ तो मिले मौनी सारे संस्कार जो माता के गर्भ मिले, जीवन भर के उसकी तलाश करता रहा मैं मौन हो जावा मैं एकांध चला जावा मैं गुफा दे चला जावा मैं खामोश हो जावा इस सारी अवस्था गर्भकाल में सुते प्राप्त सी ऐसा मौन निरोल अमृत रस्ती परमात्मा विचार बह रही ऐसी एकाग्रता निरोल ईश्वर ही ईश्वर सी परमात्मा ही परमा ऐसी समाधि कोई समस्या नहीं जिंदगी दी कोई समस्या नहीं ना खान दी ना पीण दी ना जीण दी ना श्वास लैन दी मां श्वास ले रही है तो श्वास ले रही मां खा रही है खा रही है मां पी रही है यह पी रही है पीने भी यही यतन नहीं अक्सर बहुत चिंता नु रिजक मनुखक होंगी विच बच्चे नु मिल रहा है जद भी कोई समाधि लेन संत हो जाता है भी रिजक प्राकृतिक रूप में मिलता है अगर वह समाधि दस महीने की लंबी हो जाए वह रिजक परमात्मा देता है इस तरह देता है जिस तरह गर्भकाल बच्चे नु को है बच्चे नु खाना नहीं पैंता बच्चे नु पीना नहीं पैंता बच्चे नु स्वास भी लेने नहीं पैदा कई दफा समाधि लीन पुरुषों के स्वास भी रुक जाते हैं फिर भी वो जिंदा होंगे श्वास लैन की लोड़ नहीं खाने की भी लोड़ नहीं पीने की भी लोड़ नहीं सब कुछ परमात्मा मई हो गया सब कुछ ईश्वर मई हो गया तो एकां मौन रस खेड़ा ये सब कुछ जो है प्राप्त है मूल चिंता जो रोजी दी है रिजक दी है बिल्कुल ही नहीं साहेब गुरु अर्जन देव जी महाराज का फरमान आप कहते प्रथम माता दूध अस्थन, बाद देचे। पहले अस्थना नहीं है क्योंकि तो कोई दूध पीन वाला ही नहीं है प्रकृति ने नहीं दिता अस्थन बना देते सोमे बना पर खाली ने भांडा बना देता है पर भांडे अजय प्रभु ने कुछ पाया नहीं क्यों तो अजय कोई पीन वाला ही नहीं आया जैसे पीन वाला गर्भ तो बाहर आता है भांडे लभालब भर जाते कितनी वो दया उसकी कितनी वीडी उसकी रहमत कितनी वीडी उसकी बख्शिश इस वास्ते गुरु नानक देव जी महाराज कहें पहले देते रिजक संभा

मां के दे अस्तर दुध पहले बन गया है ईरान सम्राट सन कितनी खूबी कितने सोने शब्द जगत जो है समझा रहा है दूसरा बेहरा ध्यान टूट गया है जन्म जीवन बदल गया है जन्म जीवन के प्रवाह चल गया है प्रवाहित हो गया है पहले ठहरिया होया प्रवाहित हो गया पहले, हो हो पहले रुकया होया चल पै पहले समाधि लीन से उन समस्या लीन हो गए उन हम समस्याव घिर गए जैसे समस्यावान घिर है रोया है और यह समस्या उद ही पैदा हो जाती है जदों गर्भ तो बाहर आता है गर्भ तो बाहर आना ही दा जन्म होना है। समस्याव नहीं कहना चाहिए कि बच्चे का जन्म होया समस्यावान का जन्म इंज नहीं कहना चाहिए बच्चा जमे है कुछ दुख जमना विपता जमी है कलेश जमे है क्यों बच्चा है रोना, दुख है। रोना कलेश है। तो दुख तो हों कले गवाच गया इसलो ध्यान तो माता के गर्भ बच्चा ध्यानी है जबकि बाद सारा जीवन भर यह बनने की कोशिश करेगा ध्यानी बनने की नहीं जन्म ध्यान है जीवन ज्ञान है ज्ञानी का मन ध्यानी दा मन जुड़े होगा चलाक होगा ध्यानी भोला होगा ज्ञानी दूसरिया धोखा दे है, ध्यानी दूसरे को धोखा खा सकता है इतना अंतर है इतना अंतर है जमीन आसमान कोई धोखा खा के खुश होता है कोई धोखा दे के खुश होता है जो धोखा दे के खुश हो तो ज्ञानी है जो धोखा खा के भी प्रसन्न होते क्या नहीं है जीवन भर अगर मनुख कुछ तलाश भी कर हैं, है धार्मिक लोग कहते नहीं ध्यान की तलाश कर रहे हैं इस वास्ते कोई मंदिर जा रहा है कोई गुरुद्वारे जा रहा है किसल जा रहा है ध्यान साधना करने लिया बनने लिये जा रहा है ज्ञानी है, है।, है। विद्यालय ज्ञानी बना रहे हैं स्कूल ज्ञानी बना रहे हैं बड़े बड़े कॉलेज मनुखन ज्ञानी बना रहे हैं ज्ञान भी वर्षा तो चारों पासे हो रही है कदम कदम देते स्कूल कॉलेज दे कदम कदम देते ज्ञानिया की भीड़ ज्ञान सिर का बोझ बन के रह गया है ज्ञान भार बन के रह गया है दे बहुत कुछ हाँ दे संबंध जानते हैं उसकी प्राप्ति कोई नहीं।, तो कोल नहीं बहुत कुछ जान ले बहुत कुछ जान ले ज्ञान बोझ बन गया है ज्ञान तनाव बन गया है। और ए सदी बीसवीं सदी जो ज्यादा तनाव ग्रस्त है उसका तो यही मतलब है कि बाकी तमाम सदियां ज्यादा ज्ञानी सदी है ज्ञान ज्यादा ज्ञान चरम सीमा से पहुंच गया है तो फिर कुदरती गल है दुख भी चर्म सीमा ते पहुंचना सी। ज्ञान करके मन की चंचलता वधी ज्ञान करके मन का जो है खिंडाव होया ज्ञान सी ध्यान भी प्राप्ति लेकिन ज्ञान आ गया फैलाओ तो कुछ पसर गया फैल गया बहुत कुछ प्राप्त भी हो गया, गया, तो गया दफा है तो जीवन भर झोली दया नहीं इधर एक गर्म तो बाहर आया इधर ध्यान दी डोरी टूट गई विसर गया सब ध्यान गुरु नानक देव जी महाराज कहने ध्यान ते भूल गया ध्यान ते टूट गया ये रतन से रोवे रतन गवाए के माया मोह गुवारा ओ रो वे दुख अपना हस हस गावे सब परवारा भाई गुरुदास जी गर्भ काल दे उस ध्यान में अवस्था नु कहंदे ने वो रतन सी इस दे कोल जो जांदा रहा इस वास्ते साहिबां दी बाणी कहंदी है ऐसा नाम रतन निर्मोलक उन पदार्थ पाया भगत तो उसे रतन नु प्राप्त कर लेंदे ने भक्ता दे अंदर उसी रतन दी जो है चाहत है और जैसे है उस बच्चे को ये रतन छुपे आंदा है गुझे रूप चोंदा है आम बा बैरोनी दुनिया नो जो है नहीं पता हुंदा भगत भी इस रतन को हमेशा छुपा के रखने की कोशिश करते ने अब कह दे ने अनक जतन कर हृदय रखया रतन न छपे छपाया एकल वखरी है कि जब गर्व काल तो बाहर आके उस ध्यान में रतन की प्राप्ति होती है तो फिर ध्यान छुपया नहीं ये ठीक है, कि माता का गर्भ उधर दस देता है इस कोई जीवन पल रहे कोई जीवन है यह गल वखरी है समाधि लीन है एकाग्र है ध्यानी वेख के भी पता चल जाता है ये तो जापदा है परमात्मा के गर्भ दे चला गया तो ईश्वर के गर्भ दे चला गया परम चेतना के गर्भ से चला गया जो माता के गर्भ बच्चा है सारी जिम्मेवारी मां परम चेतना के गर्भ से चला जाता है सारी जिम्मेवारी परम चेतना परमात्मा ईश्वर की निरोल ईश्वर की इस वास्ते अगर अनुभव यह आख रहा है कि सारी दुनिया के धार्मिक अस्थान परम चेतना के गर्भ की तलाश करने एक सहायता कर देने, मदद देने, हैं धर्म मंदिर की तरफ भजे मनोमुख गर्भ की तलाश कर रहे हैं फर्क सिर्फ इतना है कि पहले जब इसके कोल सूक्ष्म शरीर से तो माता के गर्भ की तलाश कीस्थूल शरीर है उसने तो परमात्मा के गर्भ की तलाश की ईश्वर के गर्भ की तलाश की बाकायदा मंदिर जी गुफा होंगी तो केंद्र गर्भ ने मंदिर का एक गर्भ है और उसकी परिक्रमा की जाती गर्भ की परिक्रमा क्यों गर्भ के अंदर देवता है जब भी कोई परमात्मा का गर्भ प्राप्त कर लेता है वो तो देवता हो जाता है ऐसा देवता हो जाता है जैसे कि सूक्ष्म शरीर माता के दे गर्भ के प्रवेश करके देवता ही है और एक ऐसी प्रथा भी साढ़े देश दंघी है कि जब कोई औरत गर्भवती हो जाती सी तो उसकी पूजा होती सी परिवार सारे सदस्य उसकी परिक्रमा करके पूजन कर रहे क्यों कि ए आज देवल बन गई है कोई देवता समाधि लीन बैठा है इस दिन। अगर दी पूजा है तो मैं इसलिए परम चेतना एक गर्भ का स्वरूप ने इथे बैठा बैठिया कोई समाधि लीन हो जाए तो परमात्मा के दे बकायदा स्थित हो जाता है टिक जाता है और हो इस तरह टिक जाता है जैसे कि माता के दे गर्भ बच्चा तो जिम्मे सूक्ष्म शरीर मां का गर्भ लभद है यह अस्थूल शरीर परमात्मा का गर्भ लगते ने ईश्वर का गर्भ लगते ने और सारी जिंदगी भर उसे गर्भ की जो है तलाश आती है गर्भ जो बाहर आंदे हैं कि जो बच्चा रोया है बस उस ध्यान दे टूटन करके जो है रोया है। लिव छुटकी लगी तृष्णा माया अमर वरदाया दूजे तेरे रहने के वन जा रहा मित्रा विसर गया सब ध्यान हथों हथ न चाहिए वन जा रहा मित्रा जो जसोदा घर कान हथों हथ न चाहिए प्राणी मात कहे सुत मेरा चेत अचेत मूड मन मेरे अंत नहीं किस तेरा जिन रच रचया तिसे न जाने मन भीतर धर ध्यान जियो कहो नानक प्राणी दूजे पैरे विसर गया ध्यान जियो जीवन रूपी रात दा दूजा पैर ते बचपना ध्यान जांदा रे ध्यान टूट गया प्रथम रोया क्यों सी ये भी भूल गया क्योंकि रोने होर बहुत पैदा हो गए और अनंत खिडौनिया दे रोनिया दे तरह तरह दे दे के पदार्थों के रोनियामय आया सी, ए रोना जिसनों भी नसीब हो जाए समझ लो उसने परमात्मा का गर्भ नसीब कर लिया वह प्राप्त हो गया और रह ना सका दिन देखे प्रीतमा मैं नील वह वह चल ले जीओ यह अवस्था तो जिसन प्राप्त हो जाए समझ लो उसने वो प्रथम रोना लब रहा है, जिसमें प्रथम रोना रहा है, वो प्रथम आनंद भी लग लेगा उसने माता दे गर्भ प्राप्त सी तीसरे चौथे पहले इस प्राणी ने इस जीव यात्री ने इस तरीके अपनी तर्ज जिंदगी वलीत थी साहब श्री गुरु नानक देव जी महाराज अगे इंज वर्णन करते